square minus 3x plus 5. Okay, I'll write it here. 2x square minus 3x plus 5. Yeah, minus 3x plus 5. Okay, equal to 0. सो हम लोग सबसे पहले इसको कंपेयर करेंगे हमारे बेसिक इक्वेशन से, विच इज़ ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू 0. सो a is 2, b is minus 3, b is minus 3 and c is 5. Okay, I'll write it down. a is 2, b is minus 3 and c is 5. Now आपको निकालना है नेचर ऑफ द रूट्स. नेचर ऑफ द रूट्स निकालने के लिए आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा डिस्क्रिमिनेंट. What is discriminant? Discriminant d is b square minus 4ac. Discriminant d is b square minus 4ac. So what is b here? Minus 3 whole square minus 4 times 2 into c is 5. So this is 9 minus 4 into 2, 8. 8 into 5, 40. So 9 minus 40 is minus 31. 9 minus 40 is minus 31. Now if you observe, यहाँ पर आपका डिस्क्रिमिनेंट है नेगेटिव, यहाँ पर आपका डिस्क्रिमिनेंट है नेगेटिव, और अगर डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव है तो यू डू नॉट हैव एनी रियल रूट्स. इफ द डिस्क्रिमिनेंट इज नेगेटिव यू डू नॉट हैव एनी रियल रूट्स. सो योर आंसर इज नो रियल रूट्स एग्जिस्ट. नो रियल रूट्स एग्जिस्ट्स. ठीक है. सो दिस वॉज अ वेरी फंडामेंटल क्वेश्चन, वेरी फंडामेंटल क्वेश्चन. हम लोगों ने डिस्क्रिमिनेंट के बारे में क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जो कॉन्सेप्चुअल वीडियो है उसमें भी पढ़ा है. If you want, you can go back to that video which I have recorded on quadratic equation concepts and you can watch the nature of the roots का थोड़ा सा concept over there. तो आपको समझ में आएगा कि अगर डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव है तो इट डजेंट हैव एनी रियल रूट्स. इट डजेंट हैव एनी रियल रूट्स. तो आई होप ये आपको समझ में आया हो. नाउ विल मूव टू द नेक्स्ट पार्ट.